अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे आप। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक मौलाना ऑफिशियल। आज मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करने लगा हूं जिसमें आप देखेंगे किस तरह आप अपने चार्जर की जो लीड है उसको बड़ी आसानी के साथ खुद रिपेयर कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये दरमियान में टूट चुकी है, तो इसी को आज मैं रिपेयर करने का आपको तरीका बताने लगा हूँ। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना और अपनी कीमती राय का इज़हार भी करना। और आप हमें फेसबुक पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और ट्विटर पे भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो को बगैर किसी रुकावट के शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने इसको यहीं से काट लेना है। इसके बाद आपने इसकी रेड वायर और जी दोस्तों, ये उसका कनेक्टर मैंने निकाल लिया है। बड़े आराम से आपने इसको सोल्ड करना है। इसका ये जो उल्टा पॉइंट है वो प्लस होता है और सीधा जो है पॉइंट वो नेगेटिव होता है। तो रेड वायर जो है इसकी वो प्लस पे है और ब्लैक वायर जो है वो नेगेटिव है। तो इसको मैंने अब लगा लिया है। इसके बाद इसको चेक करते हैं इसी मोबाइल पे। जी तो दोस्तों, ये अब चार्ज हो रहा है। सिंपली इसके बाद आपने कुछ भी नहीं करना, बड़ी आसानी के साथ इसको दोबारा आपने ये जो इसकी प्लास्टिक है सबसे मुश्किल तरीन जो इसका मरहला होता है वो यही होता है कि आप इसको दोबारा इस तरह उसी हालत में प्रेस कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ चाहिए सिलिकॉन। आपके पास इस तरह का पुराना एक सिलिकॉन कवर होगा, जिससे आप बड़ी आसानी के साथ इस पे बॉन्ड कर सकते हैं।
केमिकल से बना होता है, जो बड़ी आसानी के साथ काविया के साथ आप इस पे लगा सकते हैं।